हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम सुशील है। आप देख रहे हैं सुशील एंड टेक। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे एक ख़राब हो चुका एलईडी बल्ब को हम इजी तरीके से उसको रिपेयर कर पाएंगे। इसके लिए कोई कॉस्ट भी नहीं पड़ेगा। आइए देखते हैं। हर एलईडी में दो हिस्सा होता है। आप जो देख रहे हैं एक इसका एलईडी बल्ब है, 9 बल्ब है और उसका बोर्ड है। ज़्यादातर एलईडी 80% एलईडी में उसका एलईडी बल्ब ही ख़राब होता है। इसीलिए हम ज़्यादातर फोकस करेंगे बल्ब को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। ये जो एलईडी है उसको सप्लाई देंगे। पहले उसको एक ही करके एलईडी को चेक करेंगे। एक वायर की मदद से हम एक एक करके चेक करेंगे कौन सा एलईडी ख़राब है, हमको पता चल जाएगा। इस तरीके से हम चेक करेंगे। 1 नंबर सही है, 2 नंबर भी सही है, 3 नंबर में खराबी है। देखिए 3 नंबर एलईडी में खराबी है, जिस वजह से सारे एलईडी नहीं जल रहे। ये एलईडी सीरीज कनेक्शन होता है। एक ही एलईडी खराब होगा तो और सारे एलईडी नहीं जलेंगे। इसमें अब हमको दिखाई दे रहा है कि जो 3 नंबर वाला एलईडी है वो ख़राब हो चुका है। इसी वजह से सारे एलईडी नहीं जल रहा है। इसी 3 नंबर एलईडी को हम बाईपास कर देंगे, हमारा बल्ब उसके बाद जलने लगेगा। इसको हम हटाएंगे। देखिए हट गया। उसके बाद उसको जॉइंट कर लेंगे। देखिए हो गया, शॉर्ट हो गया। देखिए वही एलईडी को हम किस तरीके से शॉर्ट कर लिया है। देखिए यहाँ पे एक सोल्डरिंग आयरन की मदद से उसको हम शॉर्ट कर लिया है। अभी इसको ट्रायल करेंगे, ये जल रहा है कि नहीं देखेंगे। देखिए ये अभी जलने लगा है। हमारा बल्ब अभी तैयार हो चुका है। जो फेंकने का चीज़ है अभी हमारा काम पे आ गया। उसकी ढक्कन दे देंगे अभी। अभी देखिए हमारा बल्ब तैयार हो गया। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।